तो हे व्हाट्सअप गाइज, गुड आफ्टरनून, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। आई होप आप सभी ठीक हो गए। फिलहाल तो मम्मी के लिए बना रहा हूँ चाय, चुकी है। और आज थोड़ी लेट आई मम्मी, और अभी सेंटर की भी 3 दिन के लिए छुट्टी कर दी गई है, क्योंकि कहीं बाहर जाना होगा, इसलिए अब सीधा मंडे को जाना होगा मुझे सेंटर पे। और मैंने सोचा अभी व्लॉगिंग स्टार्ट कर लूँ। 2 दिन में एक व्लॉग्स तो बनता ही है हमारा। क्या हुआ भाई, खराब नहीं है? इनको भाई जी को परसों पर ले दिन आए थे, इनमें कह रहे थे फूई लग गई, लगी नहीं है, अभी ठीक है। इसे दिखाने गया था ये, मम्मी ने कहा कि कुछ नहीं है इसमें, ये ऐसे ही है, ठीक है। और अभी चाय बन रही है मम्मी की, और हम तो पीते नहीं है चाय, मम्मी की बनानी पड़ती है थोड़ी ही चाय, तो मम्मी की बनाता हूँ मैं। हम तो कभी कभार ही, वो भी हद मरा के पी लेते हैं, वरना हम तो पीते ही नहीं है। तो भाई बने रहो आप लोग में, देखते हैं अभी आगे क्या करते हैं। क्या खा रहे हो भाई? समोसा। हाँ, जो रही समोसा पार्टी अच्छा है। चिप्स आया तो करे, इसे क्या करे, और बस नोन होकर का खाने खड़ा करे मैडेंगल छोटे छोटे होया कर मैडेंगल तो वे नहीं एक बड़ी भी आ सर इसी समोसा के पापड़ है वर्गे नहीं। और गाइस फिलहाल स्कूल से भी थोड़ी देर पहले आ गए थे, टाइम देख लो। अभी खा रहे हैं, खाने के बाद बात करते हैं। डेली व्लॉग में ये हो रहा है कि खा रहे हैं, खाने के बाद बात करते हैं, फिर खा रहे हैं, खाने के बाद बात करते हैं। चलो खाने के बाद करते हैं बात। भी खा लिया, और टिंको बाकी बस सबसे देरी तक हमारे में टिंको ही खाता है, ज़्यादा स्पाइसी था। चरचरा लगा है, खाया ही नहीं था। देख लो भाई, अभी तक खाया ही नहीं है। मैंने तो खा खो के पानी वगैरह सब पी लिया है। तो भाई जी, इस व्लॉग को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम कर रहे हैं एक चैलेंज। मैं हूँ टिंकू, तू भी करेगा? हाँ, टिंकू भी करेगा साथ में। चैलेंज ये है कि हमें रहना है बिन बोले, मुझे व्लॉग बनाना है बिन बोले। देखते हैं बिन बोले कहते हैं वायरल हो जाता है, देखते हैं वायरल होगा या नहीं होगा। मतलब बिन बोले रहेंगे, पर कुछ ही समय तक रहेंगे, जब तक व्लॉगिंग करेंगे तब तक, ठीक है। तो ये चैलेंज थोड़ी देर में स्टार्ट करेंगे, बता दूँ हम आपको, और बने रहना आप, मज़ा आने वाला है इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा, और ये चैलेंज काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलो थोड़ी देर में मिलते हैं आप सभी को इस चैलेंज के स्टार्टिंग के साथ। नाइट का मौसम कैसा हो रखा, देखो चाँद कैसे निकला हुआ है। कितना बेहतरीन दिख रहा है ना। भाई साहब एक बार ऊपर देखो, देखो कैसा मौसम हो रखा है ना, चांद देखो कितना बढ़िया। और गाइस अभी करते हैं अपने चैलेंज को स्टार्ट, और बोलना नहीं है अभी, ठीक है, रूल तो ये होगा। और आने के बाद टिंकू से भी कर दूँगा, देखते कितनी देर। अभी ये देखो पीछे 7 बज रहे हैं, देखते हैं मैं कब तक कर पाता हूँ। जब तक व्लॉगिंग करूँगा ये पूरा टाइम हो जाएगा व्लॉगिंग का 10 से 12 मिनट का, तो चुप रहेंगे, काम करते रहेंगे, ठीक है। चलो और अभी स्टार्ट करते हैं।
ये वो लोग जब आप देख रहे हो उस समय है 31 तारीख है ना। मैं ठीक होऊंगा 31 को देख रहे हो, कोई 1 को देख रहा है, कोई कब देख रहा है वो अलग बात है, लेकिन ये 31 को अपलोड हुआ है और यह महीना भी जल्दी चला गया। कह रहे थे 2025 2x पे लगा है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है 2026 4x या 3x पे लगा। भाई साहब इतनी जल्दी टाइम जा रहा है, मतलब सोच लो आप, कब हम 26 जनवरी बना रहे थे। आप यही देख लो हमने कब न्यू ईयर पार्टी करी थी, और पार्टी तो नहीं करी थी, कब न्यू ईयर मनाया था, और उसके बाद कब इतनी जल्दी हम देखो। अब एक और बात बता दूँ, खुशखबरी है, 100 व्लॉग्स जल्दी होने वाले, सेंचुरी पूरी होने वाली है। 50 पे कैसी वो थी सिचुएशन, वो भी आपको 100 पे दिखाएंगे कि उस समय क्या था और अब क्या है, कितने दिन हो गए, कैसे दिन बीते, उसमें क्या क्या हुआ, वो सब दिखाएंगे आपको सेंचुरी पे। तो वो व्लॉग भी मिस मत करना, बने रहना बस। आप अगर चाहते हो देखना डेली नोटिफिकेशंस आए तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। यही बताना था, और बाय।